एक बार की बात है, एक जंगल में एक चिडिया और एक कोवा रहते थे, दोनों बहुती अच्छे दोस्त थे, दोनों साथ चात रहते थे और एक दिन आकास में ऐसे ही मस्ती करते हुए उड़ रहे थे उड़ते उड़ते उन्होंने एक पेड के उपर घर देखा, घर को देखकर दोनों वहीं रुग गए और बैठ कर सोचने लगे कि देखो कितना सुन्दर घर है, कास हमारे पास भी ऐसा एक घर होता, ताकि हम भी उसमें रहते तो कोवे ने कहा, क्यों ना हम अपना घर भी बनाएं, तो चिडिया ने कहा, हाँ भाईया, कहे तो तुम ठीक रहे हो, अगर हम भी अपना घर बनाएंगे, तो हम भी अपने मजे से अपने घर के अंदर रह सकते हैं, बारिश से, धूप से बचेंगे अब ये सोचकर दोनों लग गए अपने घर बनाने में, और दोनों ने अपना अपना घर बना लिया, चिडिया ने घास फूस का घर बनाया, और कोवे ने बनाया मिट्टी का घर दोनों अपने अपने घरों में रह रहे थे, मस्ती से, धूप में, चाओ में सबसे अपने घर में रहते थे फिर कुछ दिन बाद क्या होता है कि जंगल में बहुत जादा गर्मी पड़ती है, जिसकी वज़े से चिडिया का घर नश्ठ हो गया गर्मी की वज़े से कोवे का था मिट्टी का घर अब कोवे का घर वैसे का वैसा रहा चिडिया विचारी बहुती निराश हुई और वो जाती है कोवे के पास की कोवा मीरी मदद करेगा कोवे के पास जाके चिडिया कहती है कोवे भईया क्या मैं तुम्हारे घर में रह सकती हूँ इस भीषण गर्मी की वज़े से मेरा घर नच्ठ हो गया है तो कोवे ने कोवा घमंडी था कोवे ने घमंड में आकर का नई नई मैं अपने घर में किसी को नहीं रखूंगा मैं तो खूदी रहूंगा अपने घर में और किसी को नहीं रह सकता जाओ जाओ कहीं और जाके रहो अब चिडिया विचारी उदास हुई और चली जाती है वहा फिर कुछ दिनों बाद क्या होता है कि जंगल में बारिश होने लग जाती हैं। बारिश की वज़े से जब ज़्यादा बारिश हुई तो कोवे का घर भी नश्ठ हो गया। क्योंकि वो मिट्टी का था तो ज़्यादा बारिश की वज़े से वो बह गया। अब कोवा जाता है चिडिया के पास और भार बैट जाता है चुपचाप चिडिया ने कहा अरे कोवे भाईया आओ आओ अंदर आओ मैं तुम्हारा ही इंतजार कर रही थी अंदर आजाओ अब कोवे को बड़ी शरम आ रही थी कि मैंने तो चिडिया को अपने घर में जगय भ और यहीं हो चलो खाना खाओ आराम से खाओ और यहीं पर रहो जब तक सब ठीक नहीं हो जाता जब बारिश रुक जाएगी और सब ठीक हो जाएगा तो हम दोनों मिलकर तुम्हारा घर बनाएंगे और फिर से तुम अपने घर में रहना अब कोवे यह सब सुन रहा था और अपने घरों में रहने लगे और आराम से फिर से दोस्त बन गए और आराम से जंगल में रहने लगे